दोस्तों आज मैं आप सभी के साथ सर्दी जुकाम ठीक करने का बहुत ही सरल और आसान सा तरीका शेयर कर रहे हैं। इस टिप्स को अपना करके आप अपने सर्दी जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। यदि आपको खांसी आ रही है तो इस टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिए, इससे आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि सर्दी का मौसम आ चुका है, इसमें सर्दी जुकाम बहुत ज़्यादा होता है। तो सर्दी जुकाम से छुटकारा पाने के लिए यह ज़रूर उपाय करें। यदि आपके पास छोटा बच्चा है 4-5 महीने के बाद से भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या है। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया दुबे आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल यूपी की रसोई में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम सर्दी जुकाम को भगाने का बहुत ही अच्छा उपाय शेयर कर रही हूँ। तुलसी का पेड़ सभी के घरों में उपलब्ध होता है। बस यही तुलसी के कुछ पत्ते से ही आपको सर्दी जुकाम से छुटकारा मिलना है। तो दोस्तों तुलसी तो सबके घर में होती है। तुलसी के हर भाग में छिपे होते हैं कई गुण। धार्मिक के साथ ही औषधीय गुणों से भी भरपूर होती है तुलसी। तो चलिए हम देखते हैं इसे कैसे प्रयोग करना है। श्वास रोगों में तुलसी के पत्ते काले नमक के साथ सुपारी की तरह मुंह में रखने से आराम मिलता है। यदि आपकी सांस फूलती है तो आप तुलसी के कुछ पत्ते लें और उसमें थोड़े से काले नमक मिलाएं और फिर उसे सुपारी जैसे खाया जाता है उसी तरीके से मुंह में डालकर थोड़ी देर रखे रहें। इससे आपको श्वास रोग से आराम मिलेगा। यदि आपके फेफड़ों में खरखराहट की आवाज़ आने व खांसी होने पर तुलसी की सूखी पत्तियां 4 ग्राम मिश्री के साथ देते हैं। तुलसी की कुछ पत्तियां पहले तोड़ लें और उसे सुखा लें। सुखाने के बाद तुलसी की पत्तियों के साथ मिश्री मिला करके खाएं। इससे आपके फेफड़ों की खरखराहट ठीक हो जाएगी। 10 ग्राम तुलसी का पत्ता लेना है और उसको मसल करके उसमें से सारा रस निकाल लेना है और 5 ग्राम शहद के साथ सेवन करने से हिचकी, अस्थमा एवं श्वास रोगों की ठीक किया जा सकता है। तो तुलसी के पत्ते बहुत ही फायदे करते हैं हमारे शरीर के लिए। तुलसी के पत्तों के साथ 4 भुनी लौंग चबाने से खांसी ठीक हो जाती है। यदि आपको बहुत दिनों से भी खांसी आ रही है तो यह प्रयोग आप ज़रूर प्रयोग करें। तुलसी की पत्ती लें और उसके साथ 4 लौंग को भून लें, भून करके उसके साथ खाएं। इससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो यदि आपको सर्दी जुकाम है तो थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए रख दीजिए और उसमें डाल दें तुलसी का पत्ता। यदि आप मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा चीनी डाल दें या फिर गुड़ डाल दें। गुड़ डालने से सर्दी में ज़्यादा फायदा करता है, तो इसलिए आप गुड़ ही डालें और उसमें 1 चुटकी चाय पत्ती डाल दें और 1 चुटकी हल्दी डाल दें। इन सब को अच्छे से उबाल लें। तब तक उबालें जब आधा पानी रह जाए। उबाल कर छान लें, छान कर हल्का सा गर्म ही रहे तभी उसे पी जाएं। ये भी सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। बच्चे की खांसी या सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए 1 काली मिर्च कूट लें और 4-5 बूंद शहद ले लें और थोड़ा सा अदरक का रस ले लें। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें और बच्चे को चटा दें। इससे सर्दी जुकाम खांसी एकदम से ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहे तुलसी में भरे पड़े गुड़। तो इस भरपूर गुड़ को आप ज़रूर प्रयोग करें, क्योंकि आप तो तुलसी अपने घर में रखे होंगे, डेली जल डालते हैं, तो तुलसी का ये सभी फायदा ज़रूर उठाएं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टिप्स के साथ। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर, बाय बाय।